मुझे आज जाना था नॉलेज पार्क। मैं सुबह सुबह उठा गया हूँ इलेक्ट्रिसिटी नोएडा से। मैंने मेट्रो पकड़ा, मेट्रो पकड़ने के बाद मैं नॉलेज पार्क जा रहा था। जाते समय मुझे रास्ते में वैसा व्यू अच्छा दिख गया। मैंने उसका वीडियो सोचा मैं वीडियो बना लूँ। वीडियो बनाते समय मैं वीडियो बना रहा था तो सभी लोग देख रहे थे। मुझे थोड़ा सा शर्म आ रहा था, लेकिन मैंने वीडियो बनाया। वीडियो बनाते समय देखा कि बहुत अच्छा व्यू है, क्योंकि नोएडा में खाली खाली जगह दिख रहे थे और सभी खेती यहाँ पे करते हैं। खेती का व्यू अच्छा लगा तो मैं सोचा वीडियो बना लूँ। आप लोग को मैं